एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल ठंडा एवं कुहुड़ी को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला वार्निंग जारी होइछि। तेबे वार्निंग जारी होइतिबा जिला मध्ये केउ सब जिला रहिछि एवं केउ सब जिला को आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी कर दैछि ताने भिडियो रे संपूर्ण अपडेट पाइ परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जाफଳରେ लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाइ परिबे। तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में आहरी 2 दिन विभिन्न स्थान में कुहुड़ी जारी रहिबो। सारा राज्य में वर्तमान शीतर प्रभाव जारी रही। कुहुड़ी जोगु जनवाहन चलाचल में अनेक समस्या सृष्टि होइछे। एथिसह आहरी 2 दिन जारी रहिबो बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षरु कुहाଯାଇଛି। तेबे परे परे तापमात्रा वृद्धि पाइबा सह शीतर प्रभाव कमिबो बोली कुहाଯାଇଛି। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 2 दिन मध्य प्राय 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि पाइब। विशेषकर उपकूल समेत अभ्यंतरीण ओडिशा रे तापमात्रा वृद्धि पाइबा हेतु शीत ह्रास पाइब। शनिवार राति रविवार सकाळ मध्य सुंदरगढ़, कंधमाल एवं कोरापुट जिले में घन कुहुड़ी पाई आशंका रही। केन्दुझर, झारसुगुड़ा, कलाहांडी, अनुगुल, ढेंकानाल मध्य मध्यम धरणर कुहुड़ी नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर आकलन कर कुहुड़ी 3 जिला येलो वार्निंग जारी कर गत 24 घंटा मध्य जी उदयगिरी राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड कर तापमात्रा 5.2 डिग्री रेकर्ड कर झारसुगुड़ा 6.0 डिग्री रेकर्ड कर राउरकेला 6.4 डिग्री, फुलबाणी 6.8 डिग्री, सिमिलीगुड़े 7.1 डिग्री, दारिंगबाड़ी 8 डिग्री और सुंदरगढ़ तापमात्रा 8.2 डिग्री रेकर्ड कर कटक सर्वनिम्न 13.5 डिग्री एवं भुवनेश्वर 15.1 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जहाँ आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। से आपने अलर्ट रुहतु। तेबे जहाँ जना पड़ी आगामी दिन में ठंडा कमिबा नहीं आकलन कर तेबे आपण मैंने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुंत आपण अंचल में ठंडा एवं कुहुड़ी पाग केउं रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जणातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छे प्रथम थर पर आम चैनल जदि आप वीडियो देखुं ताले चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जाफଳରେ लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।